तो मेरे भाई, आप सभी लोग कॉमेडी वीडियो बनाते हो या एंटरटेनमेंट वीडियो बनाते हो, तो आप सभी लोग इस तरह से आवाज़ सुनी होगी। इस तरह से, इस तरह से, इस तरह से, इस तरह से। रोम रोम आप सभी लोग कॉमेडी वीडियो या एंटरटेनमेंट वीडियो बनाते हो, तो आप सभी लोग के वीडियो में इस तरह से वॉइस तो होनी ही चाहिए, नहीं तो आपकी वीडियो एकदम बोरिंग टाइप की लगने लगती है। तो आप सभी लोग सोच रहे होंगे कि इस तरह से हम वॉइस को डाउनलोड कैसे करें और नो कॉपीराइट हम अपने वीडियो में यूज़ करें, और कॉपीराइट आ जाएगी तो हमको दिक्कत ही रहेगी। तो आपको भाई आपको बताएगा कि बिना नो कॉपीराइट फ्री में आप सभी लोग इस तरह से ढेर सारी वॉइस को डाउनलोड कर सकते हैं, फनी वॉइस को। चलो हम कर लेते हैं वीडियो को स्टार्ट। तो आप सभी लोग को इस तरह से फनी वॉइस डाउनलोड करने के लिए सीधा चले जाना है क्रोम पर। आप सभी लोग क्रोम का नाम सुनकर एकदम खुशी हो गए होंगे। आप सभी लोग को चले जाना है क्रोम पर। जैसे हम क्रोम पर चले जाते हैं, जाने के बाद इसका इंटरफेस खुल जाएगा कुछ इस तरह से। यहाँ को सर्च बार में सर्च कर लेना है मियां खलीफा की। अरे भाई, उसको सर्च नहीं करना है, आप सभी लोग को यहाँ सर्च कर लेता है मान स्टैंड्स। यहाँ आप सभी लोग देख सकते हैं, यहाँ पर लिखा हुआ है मान स्टैंड्स। आप सभी लोग को इसको क्लिक कर लेना है। जैसे हम क्लिक कर लेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका वेबसाइट यहाँ आ चुका है। आप सभी लोग को इस पे क्लिक कर लेना है। जैसे हम क्लिक कर लेते हैं तो आप सभी लोग को यहाँ वॉइस देखने को मिल जाएगी। जैसे कि हम आप सभी लोग को सुना देते हैं। आप सभी लोग इसी तरह से क्लिक करके आप आवाज को सुन सकते हैं। जैसे कि और आपको हम जितना ऊपर करेंगे उतना ही यहाँ पर आवाज आना चालू हो जाएगा। अगर आप सभी लोग को इसमें अच्छा आवाज नहीं मिल रहा है तो आप सभी लोग को यहाँ 3 डॉट पे क्लिक कर देना है। यहाँ पर आप सभी लोग को हम दिखा देते हैं। यहाँ पर 3 डॉट पे आप सभी लोग को क्लिक कर देना है। जैसे कि यहाँ हमको 3 डॉट पे क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद आप सभी लोग को यहाँ कैटेगरीज में क्लिक कर देना है। जैसे हम क्लिक कर देते हैं तो आपको जिस गेम का, जैसे मूवी का, जैसे ही आपको प्रैंक का जैसे आपको आवाज चाहिए, आप सभी लोग को क्लिक कर देना है। जैसे कि हम प्रैंक वाला ले रहे हैं, प्रैंक पर हम क्लिक कर रहे हैं, तभी हमको जो प्रैंक करते हैं लगाते हैं अपने वीडियो में वो वाला आ जाएगा। जैसे हम आपको दिखा देते हैं। हेलो। तो आप सभी लोग इसी तरह से आप क्लिक करके अपना आवाज को एकदम सही से अच्छे से डाउनलोड कर सकते हैं। आप सभी लोग को इसको डाउनलोड कैसे करना है, जैसे कि ये वाला हमको डाउनलोड करना है, हंसने वाला। तो आप सभी लोग को इसको डाउनलोड कैसे करना है, तो आप सभी लोग को यहाँ पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर कहीं भी क्लिक कर देंगे तो आ जाएगा। जैसे हम क्लिक कर लेते हैं। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप सभी लोग देख सकते हैं डाउनलोड का ऑप्शन आ रहा है। यहाँ डाउनलोड MP3, आप सभी लोग को इस पर क्लिक कर देना है। जैसे हम क्लिक कर देंगे तो यहाँ हमारा फाइल डाउनलोडेड अभी दिखा रहा है। यहाँ ओपन करेंगे तो आपका यहाँ आ जाएगा, देख सकते हैं। यहाँ पर आप एक बार क्लिक करेंगे तो आपका ये आवाज सुनाई देगा। यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो जैसे हम क्लिक करके दिखा देते हैं। तो आप सभी लोग सीख ही गए होंगे। आप सभी लोग को इसको डायरेक्ट डाउनलोड करना है तो यहाँ 3 डॉट पे आप क्लिक कर सकते हैं। क्लिक करने के बाद अभी यहाँ डाउनलोड वाला ऑप्शन नहीं आ रहा है। आपका एक कोई सा भी एडिटर ऐप में चला होगा, एडिटर ऐप में आप BN कैपकट InShot कहीं भी आप जाके अपने म्यूजिक वाले ऑप्शन पे जाएंगे तो आपका ये सॉन्ग यानी आवाज मिल जाएगा। तो आप सभी लोग को वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को एक लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब कर देना है। और आप सभी लोग कमेंट जरूर कर देना आप सभी लोग को नेक्स्ट वीडियो कौन से टॉपिक पे चाहिए। और आप सभी लोग कमेंट एक बार चेक तो जरूर कर लीजिएगा, वहां आप सभी लोग को कुछ अच्छा चीज मिल जाएगा।